चलाने की तो और कोई मिलेगी, पहले अंदर चलते हैं, आजा। अच्छा ऐसा, रुक मैं भी आ रही हूँ। अरे हाथ तो दे दे। आजा आजा ओए बाप रे बाप, आजा। बहुत ऊंचाई है। हाँ। ओए ये होता है क्या ट्रेन का इंजन? हाँ, और ये देख असली कोयला है। ठीक है मैं तो अंदर जा रही हूँ। अरे तू वहाँ क्यों जा रही ओए है? तू भी आजा, यहाँ मस्त लग रहा है। क्या मैं भी आऊँ? हाँ आजा आजा, हाँ आ रहा हूँ। मस्त लग रहा है। ओए मेरा गेट क्यों बंद करके चला गया? बहुत गंदा है, खोल। सही है, इसको तो बंद कर दिया। हाँ। अब तू वही खड़ी रहे, मैं जा रहा हूँ ट्रेन चलाने। बाय। देख लिया, तेरे को मम्मी को बताऊंगी, छोड़ूंगी